Hi guys and Assalamu alaikum. Welcome back to my channel Technology with MK. Hopefully you all are fine out there and doing very well. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको उस सॉफ्टवेयर के बारे में बताऊंगी जिससे आप अपनी MP3 फाइल या ऑडियो फाइल की नॉइस को रिड्यूस कर सकते हैं। सो आइए चलते हैं, वीडियो का आगाज करते हैं। फ्रेंड्स, उस सॉफ्टवेयर का नाम है audacity। जब आप उस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करेंगे तो जब ओपन करेंगे तो उसका इंटरफेस कुछ ऐसा होगा। audacity में आप अपनी MP3 फाइल्स को इंपोर्ट करके उसकी नॉइस को रिड्यूस कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि उसको कैसे करना है। यह हमने audacity अपना ओपन कर लिया है। यहाँ से अगर हम सिंपली अपनी MP3 फाइल को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो यहाँ पे वो उसको एक्सेप्ट कर लेगा। अगर हम यहाँ पे Ctrl+1 से अपनी ऑडियो फाइल को जूम आउट करेंगे तो कुछ इस तरह से होगी। यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इस साउंड वेव में ये सारी साउंड वेव जो है ये सारी नॉइज की है। इसको कैसे रिमूव करना है? सबसे पहले आप इस ऑडियो फाइल का कोई भी छोटा सा पार्ट सिलेक्ट करेंगे, इफेक्ट के ऑप्शंस पे जाएंगे, यहाँ पे आपको नॉइस रिडक्शन होगा, उस पर क्लिक करेंगे। आपने गेट नॉइस प्रोफाइल करनी है तो आप Ctrl+A को प्रेस करेंगे तो सारी ये ऑडियो फाइल सिलेक्ट हो जाएगी। आप दोबारा इफेक्ट पे जाकर नॉइस रिडक्शन पे जाके जस्ट ओके पे क्लिक करेंगे। आपने यहाँ पे कोई सेटिंग चेंज नहीं करनी, कुछ नहीं करना, जस्ट आपने ओके पे क्लिक करना है। तो जितनी भी इसमें वॉइस थी वो सारी रिमूव हो जाएगी। अभी भी आपको कुछ यहाँ पे साउंड वेव्स नजर आ रही हैं तो आप दोबारा से कोई छोटा सा एरिया सिलेक्ट करके उसी प्रोसेस के थ्रू दोबारा करें। ये देखिए हमने दोबारा किया तो कुछ हद तक और यहाँ पे साउंड वेव जो हैं वो साफ हो गई हैं। हम एक और दफा करेंगे। जब तक आप सेटिस्फाई नहीं होते कि आपकी जो साउंड वेव वो बिल्कुल क्लियर है तब तक आप इस प्रोसेस को कर सकते हैं। ये देखिए हमने दोबारा किया तो कुछ और, अब ये जो सारी साउंड वेव की लाइन थी ये बिल्कुल क्लियर है। अगर आप इस वाले एरिया को रिमूव करना चाहते हैं तो आप इसको सिलेक्ट करें, उसी तरह इफेक्ट के ऑप्शन पे जाके नॉइस रिडक्शन पे जाके नॉइस प्रोफाइल सेलेक्ट कीजिए, दोबारा इफेक्ट पे जाके नॉइस रिडक्शन पे जाके ओके पे क्लिक कीजिए तो कुछ हद तक वो रिमूव हो जाएगा। तो आइए चलते हैं, इस ऑडियो फाइल को सुनते हैं कि किस हद तक इसमें नॉइस रिड्यूस हो चुकी है। हाय गाइस एंड अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्नोलॉजी विद MK। Hopefully you all are fine out there and doing very well. So guys, आपने सुना इसमें किसी किस्म की बैकग्राउंड नॉइज आपको सुनाई नहीं दे रही। अब मैं आपको इसकी ओरिजिनल फाइल सुनाती हूँ, उसमें देखिएगा क्या डिफरेंस आपको सुनाई देता है। Hi guys and अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Technology with MK. Hopefully you all are fine out there and doing very well. So guys, आपने देखा कि हमारी ओरिजिनल फाइल और हमारी अब नॉइस रिडक्शन के बाद जो फाइल है उसमें कितना डिफरेंस है। स्टार्टिंग में जो नॉइस आपको बैकग्राउंड नॉइस आप सुनाई दे रही थी वो काफी हद तक रिमूव हो चुकी है। इसी तरह आपकी कोई भी MP3 फाइल है या ऑडियो फाइल है, आप उसको इजीली नॉइस उसमें से रिड्यूस कर सकते हैं, उसको क्लीन कर सकते हैं और कहीं भी जहां भी आपने उसको यूज करना है आप इजीली यूज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की छोटी सी वीडियो। होपफुली आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। इसको शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है या आप कोई भी चाहते हैं कि मैं वीडियो किसी भी टॉपिक पे बनाऊं तो अपने कमेंट सेक्शन पे जाके जरूर कमेंट कीजिएगा। वीडियो को एंड करते हैं इसके साथ कि अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों का बहुत ख्याल रखिएगा। बी पॉजिटिव इन दिस डिफिकल्ट टाइम। खुश रहिए, प्यार बांटिए। टेक केयर। खुदा हाफिज।